वेलकम बैक दोस्तों, स्वागत है आपका आपके यूट्यूब चैनल जीएम मेडिकल नॉलेज में। दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं सिनकोल्ड प्लस टैबलेट। दोस्तों, इस टैबलेट के बारे में आज हम आपको बताने वाले हैं। इससे पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, बेल आइकन दबाएं। दोस्तों, इस टैबलेट के बारे में हम आपको बताने वाले हैं, इसको कब और कैसे इस्तेमाल किया जाता है। सिनकोल्ड प्लस टैबलेट है ये। दोस्तों, इस सिरप का इस्तेमाल सर्दी, खांसी, जुखाम, नाक बंद हो जाती है उसमें किया जाता है। कोल्ड रिलीफ टैबलेट है ये। दोस्तों, सर्दी हो जाती है, गले में दिक्कत हो जाती है और खांसी हो जाती है, सीने में जकड़न हो जाती है, उसमें इसका इस्तेमाल किया जाता है। पैरासीटामोल, फेनिलेफ्राइन हाइड्रोक्लोराइड, कैफीन, कई सारे इसमें साल्ट हैं। दोस्तों, इसका इस्तेमाल सर्दी होने पर किया जाता है। दोस्तों, सर्दी वाली खांसी हो जाती है, सीने में जकड़न हो जाती है, उसमें इसका बहुत अच्छा रिज़ल्ट है। जुखाम में भी ये टैबलेट काम करती है। दोस्तों, इसको हम किसी भी मेडिकल स्टोर से आसानी से ख़रीद सकते हैं। इस तरह की ये टैबलेट इसमें निकलती है। दोस्तों, इसका प्रिंट रेट 65 रुपये है। इसको आसानी से बाज़ार से किसी भी मेडिकल स्टोर से ख़रीदा जा सकता है। दोस्तों, इसका सर्दी में बहुत अच्छा रिज़ल्ट है। वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें।